नमस्कार दोस्तों, मैं योगेश बायोलॉजी विद योगेश में आपका स्वागत करता हूं। आज का जो लेक्चर है वो हार्ट साउंड के रिगार्डिंग है। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि हार्ट जब ब्लड को पंप करता है तो उस टाइम पे कुछ आवाज़ें सुनाई देती हैं। यानी कि इसको इस तरीके से समझिए कि जब भी हार्ट धड़क रहा होता है, जब भी हार्ट बीट कर रहा होता है तो एक साउंड प्रोड्यूस होता है। तो उनमें कई तरह के साउंड यानी आवाज़ें सुनाई देती हैं, उन्हीं को हम क्या कहते हैं, हार्ट साउंड के नाम से जानते हैं। तो चलिए, नॉर्मली होता क्या है, वो जो हार्ट साउंड है उनको स्पेशली एक इक्विपमेंट जिसको स्टेथोस्कोप के नाम से हम जानते हैं, उसी से हमें बेटर आवाज़ सुनाई देती है। जिसको यहाँ पे मैंने एक ये आपको बताने की कोशिश की है, जो डॉक्टर के गले में डला रहता है उसको क्या कहते हैं, स्टेथोस्कोप। इसको हिंदी में आला भी कहते हैं। ठीक है, आई होप समझ गए होंगे आप, ये स्टेथोस्कोप है। तो कुछ हार्ट साउंड क्या होती हैं, आप इसी स्टेथोस्कोप से आप सुन सकते हैं, इसीलिए इनको क्या कहते हैं, नॉर्मल हार्ट साउंड के नाम से जानते हैं। तो हार्ट बाय स्टेथोस्कोप, जो कि आप इस इक्विपमेंट यानी स्टेथोस्कोप से सुन सकें। ठीक है, और जो दूसरा हार्ट साउंड यानी कि दूसरे टाइप के जो हार्ट साउंड हैं वो आप नहीं सुन सकते। नॉर्मली आप इस स्टेथोस्कोप से भी नहीं सुन सकते, इसके लिए एक स्पेसिफिक कार्डियोग्राम मशीन की ज़रूरत पड़ती है। तो आगे हम बताएंगे कि वो कौन सी मशीन है जिससे कि ये वाली हार्ट साउंड भी हम सुन सकते हैं। ठीक है, तो चलिए, जो पहला जो डिवीज़न है उसमें दो टाइप रखे हुए हैं। हार्ट साउंड जो है आप सुन पा रहे हैं यानी हर्ड कर पा रहे हैं, वो किसके द्वारा है, स्टेथोस्कोप के द्वारा। जैसा कि इसमें दिखाया है, जो फर्स्ट हार्ट साउंड जिसका नाम क्या है, इसका नाम है लब। तो आपको ये याद रखना है, जो फर्स्ट हार्ट साउंड होता है उसको किस नाम से जानते हैं, LUB, लब। और जो सेकेंड हार्ट साउंड है उसका नाम क्या है, डब। यानी कि फर्स्ट हार्ट साउंड है लब और सेकेंड हार्ट साउंड है डब। ठीक है, सिंपल है, लब डब। तो इसको फर्स्ट हार्ट साउंड को क्या कहते हैं, S1 यानी कि फर्स्ट हार्ट साउंड, और S2 यानी कि सेकेंड हार्ट साउंड। ये प्रोड्यूस कैसे होता है, ये आवाज़ आती कहाँ से, इसके पीछे का लॉजिक आप समझिए। तो चलिए आपको दिखाने की कोशिश करते हैं। ये देखिए, ये देखो, जो फर्स्ट हार्ट साउंड है वो फर्स्ट हार्ट साउंड किसकी वजह से सुनाई देगा आपको, यहाँ पर देखिए आप, ये देखो, फर्स्ट हार्ट साउंड इज़ प्रोड्यूस ड्यू टू क्लोजर ऑफ AB वाल्व। यानी कि जो AB वाल्व हैं उनके सडन क्लोजिंग होने की वजह से, यानी कि उनके बंद होने की वजह से क्या होता है, एक आवाज़ प्रोड्यूस होती है जिसको हम क्या कहते हैं, फर्स्ट हार्ट साउंड या लब। ठीक है, यानी कि आपको समझ आ गया कि जो ये AB वाल्व आपको प्रीवियस लेक्चर में हम बता चुके हैं, और अगर आपने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे तो वाल्व वाला जो प्रीवियस लेक्चर है उसको आप देखिए, वहाँ पे मैंने बताया है AB वाल्व किन्हें कहते हैं। ये जो वाल्व है राइट साइड में इसको कहते हैं ट्राइकस्पिड वाल्व, और जो लेफ्ट साइड में होता है उसको कहते हैं डाइकस्पिड वाल्व, या इसको मिट्रल वाल्व के नाम से भी जानते हैं। यानी कि ये दोनों जो वाल्व हैं जब ब्लड को ऑरिकल से वेंट्रिकल में पंप कर चुके होंगे और उसके बाद ये जो वाल्व होंगे वो अचानक से क्या होंगे, बंद होंगे। सिंपल, या आप ऐसे समझिए जैसे कि कोई घर के अंदर जैसे ही आया उसके बाद ये गेट बंद कर दिए गए, ताकि इसमें क्या हो, ये जो ब्लड यहाँ आया है वेंट्रिकल वाले चैम्बर में वो वापस ना चला जाए, यानी कि बैक फ्लो ना हो जाए, इसलिए ये जो गेट हैं वो बंद हो जाते हैं। और इन्हीं दोनों, ये वाला और ये वाला, यानी कि ट्राइकस्पिड वाल्व बाइकस्पिड वाल्व, दोनों जब बंद होते हैं तो एक आवाज़ प्रोड्यूस होती है जिसको हम क्या कहते हैं, फर्स्ट हार्ट साउंड या लब। ठीक है, अगला जो सेकेंड हार्ट साउंड है ये किसकी वजह से होता है, द सेकेंड हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस्ड ड्यू टू क्लोजर ऑफ सेमी ल्यूनार वाल्व। आपको मैंने वाल्व वाले लेक्चर में बताया था सेमी ल्यूनार वाल्व कहाँ मौजूद होते हैं। तो आप हार्ट के वेंट्रिकल वाले पोर्शन में, आप यहाँ देखिए, ये वेंट्रिकल वाला पोर्शन है, यहाँ पर कुछ वेसल्स या ब्लड वेसल्स गई हुई है, यहाँ पर कुछ वाल्व लगे होते हैं। ठीक है, दोनों जगह वाल्व होंगे। तो इनके लिए मैंने आपको बताया था, यहाँ पे कौन से वाल्व थे, सेमी ल्यूनार वाल्व। तो यही सेमी ल्यूनार वाल्व जब सडनली क्लोज होते हैं तब एक हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है जिसको हम क्या कहते हैं, S2 हार्ट साउंड, या इसी को किस नाम से जानते हैं, डब के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो ये तो हुई सेमी ल्यूनार वाल्व के बंद होने की वजह से। ठीक, तो इसको अगर आपको थोड़ा सा स्पेसिफिक अगर कभी पूछ ले कि जब राइट साइड का बंद होगा तो कौन सा वाल्व बंद हो रहा है, अगर लेफ्ट का पूछे तो वो होता है एओर्टिक वाल्व बंद, क्योंकि सेमी ल्यूनार में दो पड़े थे, एक एओर्टिक वाल्व और एक पल्मोनरी वाल्व।
तो जो राइट साइड में होता है वो पल्मोनरी वाल्व और जो लेफ्ट साइड में होता है वो एओर्टिक वाल्व। तो सिंपल, ये दोनों जो हार्ट साउंड हो गए S1 और S2, ये तो हो गए नॉर्मल हार्ट साउंड, जो कि नॉर्मली आप स्टेथोस्कोप के द्वारा सुन सकते हैं। ठीक है, तो चलिए अब जो देखना है वो देखना है नॉट हर्ड बाई स्टेथोस्कोप, यानी कि ये ऐसे हार्ट साउंड जो कि आप नॉर्मली किससे नहीं सुन सकते, स्टेथोस्कोप से, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, साइलेंट हार्ट साउंड। ठीक है, तो इसको देखो, जैसे वहाँ पर हमने देखा फर्स्ट सेकंड दो पढ़ चुके हैं, इसके बाद जो नेक्स्ट हार्ट साउंड है इसको क्या कह दिया, थर्ड हार्ट साउंड। ठीक है, इसीलिए इसको S3 के नाम से भी जाना जाता है। ठीक, और जो चौथा है उसको फोर्थ हार्ट साउंड के नाम से जानते हैं। तो चलिए ये जो थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड है किस वजह से प्रोड्यूस हो रहे हैं इसको देख लेते हैं। तो चलिए देखो, इसको सिंप्लीफाई करने के लिए आप कुछ इस तरीके से समझिए। यहाँ देखो जैसे कि क्या होगा, जब ब्लड कहाँ आया होगा, ऑरिकल वाले चैम्बर में यहाँ पर भरा होगा, ऑरिकल वाले चैम्बर में भरा होगा, फिर क्या होगा, ऑरिकल वाले चैम्बर से जब वेंट्रिकल वाला जो चैम्बर है पूरा खाली होगा, तो जो पहला जो फ्लो होगा या पहला जो फ्लो गिरेगा किस में, इसकी वॉल पे, वेंट्रिकल वाले, ये पूरा खाली है, और जब पहला बूंद गिरेगा ब्लड का तो एक हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी। जैसा कि यहाँ देखो ये नल है और यहाँ ये बर्तन क्या है, खाली है, ये बाल्टी जो है खाली है, इसमें जैसे ही पहला जो बूंद गिरा इससे एक हार्ट साउंड प्रोड्यूस हुआ, इसी को कहा जाता है थर्ड हार्ट साउंड। इसका कोई नाम नहीं है, इसको सिर्फ S3 या थर्ड हार्ट साउंड के नाम से जाना जाता है। तो आई होप ये आपको समझ आ गया कि जब ऑरिकल से वेंट्रिकल वाले चैम्बर में जब पहली बार, यानी कि जब ये खाली होगा तो नीचे की जो वॉल होगी उससे टकराएगा पहला जो फ्लो, उससे एक हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगा, इसको हम क्या कहेंगे, S3 या थर्ड हार्ट साउंड। ठीक है, इसको नॉर्मली स्टेथोस्कोप से नहीं सुन सकते। ठीक, अगला देखो S4 हार्ट साउंड, इसको देखिए, इसको सिंप्लीफाई करने के लिए इसको भी मैंने इस तरीके से, एक टाइम क्या होगा, यहाँ से जो ब्लड है वो कहाँ भर चुका होगा, पूरा वेंट्रिकल वाले पोर्शन में भर चुका होगा। उस वेंट्रिकल वाले पोर्शन में एक टाइम ऐसा होगा कि आखिरी जो ब्लड बचा होगा वो ट्रांसफ़र हो रहा होगा, यानी कि इस पानी के ऊपर या कहें इस ब्लड के ऊपर जो आखिरी बूंद ब्लड की जैसे ही गिरेगी तो यहाँ से एक हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगा, चाहे यहाँ से चाहे यहाँ से। इसको आप इस तरीके से समझिए, सिंपल तरीके से, जैसे ये नल है, बाल्टी आपकी भर चुकी है और आखिरी बूंद जैसे ही गिरी इस पानी के ऊपर तो एक हार्ट साउंड प्रोड्यूस हुई, इसको हमने क्या कहा, S4 हार्ट साउंड, या फिर इसी को कहते हैं फोर्थ हार्ट साउंड। ठीक है, तो अगर इसको थियोरेटिकली अगर बोला जाए तो ऐसा बोल सकते हो, फर्स्ट वेंट्रिकुलर फिलिंग, जो थर्ड साउंड प्रोड्यूस होगा किसकी वजह से हुआ, सबसे पहले जो पहली जो बूंद ब्लड की जो गिरी होगी वो किसकी वजह से, उसकी वजह से जो हार्ट साउंड प्रोड्यूस हुआ होगा उसको कहेंगे थर्ड हार्ट साउंड। और जो फोर्थ हार्ट साउंड जब भर चुका होगा और आखिरी बूंद उसके पानी के ऊपर या ब्लड के ऊपर गिरी होगी तो उसको क्या कहेंगे, फोर्थ हार्ट साउंड, या इसको कहेंगे एंड ऑफ द वेंट्रिकुलर फिलिंग, जब वेंट्रिकल की फिलिंग हो चुकी होगी और आखिरी में वो हार्ट साउंड निकलेगा। ये जो होते हैं लो पिच की हार्ट साउंड प्रोड्यूस करते हैं, या इनकी जो फ्रिक्वेंसी है वो कैसी है, बहुत ही लो होती है। ठीक है, तो चलिए अब इसमें आपको यहाँ पर एक चीज़ और बता देते हैं, एबनॉर्मल हार्ट साउंड। ठीक है, एबनॉर्मल हार्ट साउंड में क्या होगा, जब भी क्या होगा, जो आपका सेमी ल्यूनार वाल्व, कौन सा, सेमी ल्यूनार वाल्व अगर डिफेक्ट हो गया, कौन सा, ये नीचे वाला, ये वेंट्रिकल में जो ब्लड वेसल में जो लगे हुए हैं वाल्व, अगर वो डिफेक्ट हो गए या उनने अपना काम करना बंद कर दिया या फिर प्रॉपर वर्क नहीं कर रहे हैं, एबनॉर्मल हार्ट साउंड कहलाएगा वो। उसको एक नाम दिया जाता है मरमर साउंड। ठीक है, इसका दूसरा नाम है साइनोसिस। जब भी एबनॉर्मल साउंड प्रोड्यूस होने लगे या प्रॉपर साउंड नहीं आए, उसको क्या कहेंगे, सेमी ल्यूनार वाल्व के बंद होने की वजह से या डिफेक्ट होने की वजह से प्रोड्यूस हो रहा है। ठीक है, तो ये हुए एबनॉर्मल हार्ट साउंड। ठीक, अब इसको फिर से आप एक डायग्राम के जरिए इसी चीज़ को फिर से रिकॉल करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए देखो, यहाँ पर मैंने क्या बताया था, जो नॉर्मल हार्ट साउंड है जो आप स्टेथोस्कोप से सुन पा रहे हैं, ये नॉर्मल हार्ट साउंड एक लब हुआ जो कि एवी वाल्व के बंद होने से हो रहा है प्रोड्यूस, और दूसरा नॉर्मल जो हार्ट साउंड था वो डब यानी सेमी ल्यूनार वाल्व के बंद होने से। तो यहाँ देखो, ये
अरिकल वाला चैम्बर, ये वेंट्रिकल वाला चैम्बर। यहाँ पर क्या लगे थे, यहाँ लगा था ट्राइकस्पिड वाल्व, यानी ये कौन सा वाल्व था, एबी वाल्व, और ये बंद होगा। उसी के साथ में यहाँ पे भी तो वाल्व लगा हुआ है, ये बाइकस्पिड वाल्व। तो यहाँ इन वाल्व की वजह से, जो बंद होने की वजह से जो साउंड प्रोड्यूस होगा उसको क्या कहते हैं हम, लब साउंड। और इन वाल्व में जो वेंट्रिकल वाला जो पोर्शन है, इन वाल्व से एक मसल लगी रहती है जो कि इनको क्लोज करने में हेल्प करती है, उसका नाम है कॉर्डी टेंडनी मसल। ये पूछा हुआ क्वेश्चन है, इसलिए आपको ये याद रखना है कि वेंट्रिकल वाले पोर्शन में जो वाल्व बाइकस्पिड वाल्व या मिट्रल वाल्व लगा हुआ है, वहाँ पे उन वाल्व को बंद करने में जो मसल मदद करती है उसका नाम है कॉर्डी टेंडनी मसल। ठीक, यहाँ पर क्या दिखा है, डब वाला साउंड। तो देखो सेमील्यूनार वाल्व कहाँ होंगे, ये एक ब्लड वेसल है, और यहाँ देखिए इस वाले पोर्शन में आपको ये भी एक ब्लड वेसल दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर वाल्व लगे हुए हैं, इनको कहेंगे सेमील्यूनार वाल्व। दोनों क्या हैं, ये सेमील्यूनार वाल्व हैं। तो जब ये बंद होंगे तो एक डब की आवाज़ प्रोड्यूस होगी, सिंपल। तो ये हार्ट साउंड की रिगार्डिंग जितनी भी साउंड से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हो सकती हैं वो मैंने एक ही इस चार्ट में, एक ही टॉपिक में सारा कवर कर दिया। तो आई होप आपको समझ आया होगा। इसी तरीके से अगर आप लेक्चर चाहते हैं तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें। थैंक यू।